हाँ नमस्कार जी। नमस्कार जी। अच्छा कई शो गाँव यो आपको? गंगापुर। अच्छा गंगापुर जी। सोरती दरवाजा। सोरती दरवाजा। अच्छा कई नाम आपको कम? मेरा नाम जाकिर हुसैन। अच्छा जाकिर जी भाई साहब, मैं आपके बुलूट मिस्त्री साहब है ना। तो यह मोरिंगो फाइटोसाइन आपका हाथ में है। हाँ जी। इन आप कितना मीनू यूज करिए साहब? 3 महीने यूज करिए। अच्छा 3 महीने यूज करिए। अच्छा चलो ठीक है। तो यह दवाई न लेवा पहली था शरीर में कई कई तकलीफ भी पहली? पर सांस की तकलीफ है सर। अच्छा सांस की तकलीफ भी? खांसी चालती। अच्छा सांस की और खांसी चालती। जी। अच्छा तो कई कई रिलीफ यो? हमें खांसी में रिलीफ हुआ सर। अच्छा सांस में तो नहीं हुआ। अच्छा अच्छा हमारा फर्क है। खांसी में फ़र्क है। खांसी में चलो ठीक है। और इसके अलावा? इसके अलावा तो और ठीक सर। चलो ठीक है, कुल मिलान आप फ़र्क है। फर्क है। तो और लोगों ने भी लेनी छवे? नहीं सर सब। अच्छा चलो ठीक है। तो थान ये दवाई कोई दिलाई? मैंने चेतन जी दिल्ली सर। अच्छा ये चेतन जी वैष्णो, ठीक सर, गंगापुर वाला। बड़ी जगह दे दी। अच्छा चलो ठीक हो कम वाह साहब। ठीक।